بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين وقال الله تبارك وتعالى والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا قال النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن الرجل يوم القيامة ماذا علمته وماذا أدبته أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عزیز دوستوں اور عزت دار پردہ نشین ماں اور بہنوں, اس جلسے کا جلی عنوان, جیسا کہ اسٹیج پر موجود فلیکزی کے اندر لکھا ہوا ہے, وہ استقبال رمضان اور نئی تعلیمی پالیسی, اندیشے اور امکانات رکھا گیا ہے. ابھی آپ نے حضرت مولانا سے رمضان کو کس طریقے سے عبادتوں کا موسم بنایا جائے اس پر کارآمد باتیں آپ نے سنی ہیں. مجھے عنوان نئی تعلیمی پالیسی اور اس کے مضرات سے متعلق دیا گیا ہے. موضوع بڑا طویل ہے, موضوع کو سمجھنے کے لیے, سمجھانے کے لیے, اس کے ہر ہر پہلو کا باریکی سے جائزہ لینے کے لیے, اس کے فوائد اور اس کے نقصانات بتانے کے لیے شاید آدھا پون گھنٹہ کافی نہ ہو, لیکن کچھ نہ کچھ تو باتیں موضوع سے متعلق اتنی دیر میں بتائی جا سکتی ہے, اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ کم وقت میں زیادہ مفید باتیں سامنے آئے. ہو سکتا ہے کہ بہت سارے ہمارے بھائیوں کو بہت ساری باتیں سمجھ میں نہ آئے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہماری بہنوں کے سروں کے اوپر سے چلی جائے. کوئی بات نہیں, اگر تھوڑا بہت سر کے بالوں کو بھی ٹکراتی ہے, اندر آتی ہے, دماغ میں گھسنے کے لیے جگہ بناتی ہے تو سن لیجئے, ورنہ غیر ضروری باتیں تو روزانہ ہم اپنی آپسی بیٹھکوں میں سنتے ہی رہتے ہیں. اسی قسم کی مجلسوں میں آج ہماری یہ ایک بڑھ شامل کر لیجئے آپ. انشاءاللہ میرے بعد ہمارے جو مہمان ہیں جو بڑی دور سے لمبا سفر کر آئے ہیں, تقریباً 350 کلومیٹر دور سے, وہ ہنسا ہنسا کر انشاءاللہ بہت ساری باتیں آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ. میرے بھائیوں اور محترم بہنوں, تعلیم انسان کی بنیادی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا واللہ خلقکم من بطون امہاتکم, اللہ تعالی نے تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹ سے اس حال میں نکالا, یعنی تم دنیا کے اندر اس حال میں آئے لا تعلمون شیئا, کہ تم کسی چیز کو بھی جانتے نہیں تھے. دنیا کے اندر جتنے لوگ آئے ہیں یہ صرف ایک چیز سیکھ کر آئے تھے, اور زندگی کے ایک معتدل ہی وقت تک جب تک اس ایک چیز سے کام چلتا تھا, دنیا میں آنے والا ہر انسان کام چلاتا رہا, اور وہ ہے رونا. دنیا میں آنے والا ہر بچہ رونا سیکھ کر آتا ہے صرف.
अब वो रोने के ज़रिए से उसके सारे मसले हल हो जाते हैं। रोना उसकी जानिब से बात भी होती है, उसकी जानिब से पैगाम भी होता है, उसकी जानिब से किसी चीज़ की खबर देना भी होता है, किसी चीज़ की इत्तला देना भी होता है। रोना ही पैदा होने वाले बच्चे का हर किस्म का आर्ट ऑफ स्पीक है, समझिए आप, इंसान के बोलचाल का सिंबल है रोना। बच्चा रोएगा तो माँ समझ लेगी कि अब दूध की ज़रूरत है, भूख लगी है। बच्चा रोएगा तो माँ समझेगी कि अब थाली बदलाने की ज़रूरत है, पेशाब कर लिया है। बच्चा रोएगा तो माँ समझ लीजिए कि शायद कान में दर्द हो रहा होगा, पेट में दर्द हो रहा होगा। तो अलगरस दुनिया के अंदर आने वाला हर बच्चा सिर्फ रोना सीख कर आता है, बकिया चीज़ें तो उसको सीखनी पड़ती। अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल में जहां सबसे पहले इंसान को दुनिया में भेजा, वहीं पर हजरत सबसे पहले पैगंबर और सबसे पहले नबी भी थे। और दुनिया के अंदर नबी आते थे उम्मत को तालीम देने के लिए। खुद अल्लाह तबारक व तआला ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़राइज़ मनसबी में चार चीज़ों को बुनियाद बनाकर कुरान मजीद में फरमाया, यतलू अलैहिम आयातिही व यज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा, कि ये लोगों के सामने कुरान की आयतें पढ़ पढ़ कर तिलावत करते हैं, लोगों का तज़किया करते हैं, लोगों को कुरान का इल्म देते हैं और लोगों को हिकमत की बातें सिखाते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को इल्म दिया, उम्मत को आपने तालीम दी। एक जगह पर आपने फरमाया, अल्लमनी रब्बी फअहसना तालीमी, मेरे रब ने मुझे इल्म सिखाया और बेहतरीन इल्म सिखाया। इल्म के साथ साथ तरबियत भी ज़रूरी है, तो आपने फरमाया, अदबनी रब्बी फअहसन तादीबी, मेरे रब ने मुझे अदब सिखाया और बेहतरीन अदब सिखाया। एक जगह पर आपने फरमाया, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, मैं दुनिया के अंदर इल्म देने वाला, इल्म सिखाने वाला बनाकर भेजा गया हूँ। तो दुनिया के अंदर तालीम, अदब, इल्म सीखना सिखाना, ये इंसानी ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरतें हैं। और ये ऐसी ज़रूरतें हैं कि इन ज़रूरतों से कोई इनकार नहीं कर सकता। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने चीज़ों का नाम सिखाया था, वअल्लम आदम अलअस्मा कुल्लहा, अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तमाम चीज़ों का इल्म सिखाया। ثم عرضهم على الملائكة, फिर फरिश्तों के सामने सैयदना आदम अलैहि सलातु वस्सलाम को पेश किया और फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहि सलातु वस्सलाम के इकराम में सजदे ताज़ीमी किया। ये वो इल्म था जिसकी बुनियाद पर सैयदना आदम अलैहि सलातु वस्सलाम मस्जूद मलाइका बने। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, यरफ़ुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम والذين اوتوا العلم درجات, कि तुम में से जो लोग ईमान वाले हैं और जो लोग इल्म वाले हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनके दर्जात को बुलंद करेंगे। ये अल्लाह तबारक व तआला का फ़ैसला भी है और ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा भी है, जो रहती दुनिया तक के लिए, क़यामत तक के लिए, क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए खुला पैगाम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उती तो इल्म अल अव्वलीन वल आखिरीन, मुझे अगले वालों का और पिछले वालों का हर किस्म का इल्म दिया गया। यही वजह है कि कदमनल्लाहु अलल मुमिनीन इद बअथ फीहिम रसूला, अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों पर बड़ा एहसान किया। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे मन्नान है जो एहसान कर कर जताते नहीं।
लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में अपने एहसान को दो जगह पर जताया। उनमें से एक जगह ये जगह है जहां अल्लाह ताला ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में भेजे जाने को जताने के तौर पर इरशाद फरमाया, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में आमद दुनिया के इंसानों पर एहसान अजीम है, क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए एहसान अजीम है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को उरूज और सरबलंदी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के तुफेल में अता फरमाई। चुनाचे आप देखें सहाबाए कराम ने अल्लाह के नबी से दीन को लिया, इल्म को लिया, अदब को लिया, तरबियत को लिया और लेकर सारी दुनिया के अंदर फैल गए। ये वो ज़माना था जिस ज़माने के अंदर शायर कहता है जगन्नाथ आज़ाद, कहने को गैर मुस्लिम शायर है लेकिन उसका सीरा इश्क़ रसूल से भरा हुआ था। उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिइसत के मकसद को और आपकी आमद के मौके पर दुनिया की जो हालत थी उस हालत को अपने अशआर के अंदर यूं बयान किया, वही यूनान जो कहलाता था तहजीब की दुनिया, वही रूए ज़मीं पर आज तक तकरीब की दुनिया, ये तहकीक़ो तजस्सुस का जहाँ था आज भी वीराना, फुलातों की खिरत सुकरात की दानिश थी फसाना, गरज दुनिया में चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था, नशाने नूर गुम था और जुल्मत का बसेरा था, कि दफ़ातन दुनिया के उफ़ख पर सैलाब नूर आया, जहाने कुफ्र बातिल में सदाकत का जहूर आया, हकीकत की खबर देने बशीर आया नज़ीर आया, शहनशाही ने जिसके पाँव चूमे वो फ़कीर आया, मुबारक हो ज़माने को कि ख़त्मुल मुरसलीन आया, सहाबे रहम बनकर रहमतुल लिल आलमीन आया। ये शायर कोई मुसलमान शायर नहीं है, ये आज़ादी से पहले के जगन्नाथ आज़ाद है जिसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में भेजे जाने के वक्त के हालात को बयान किया। कहीं पर यूनानी तहजीब का गलगला था और कहीं पर रोमन एम्पायर के चर्चे थे, लेकिन सारी दुनिया में एक किस्म का अंधेरा था। अल्लाह तबारक व तआला ने रहमतुल आलमीन बनाकर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा और आपने सारी दुनिया के अंदर इल्म की शमा को रोशन किया, घर घर आपने अपने इल्म की शमा से मुनव्वर फरमाया, लोगों के सीनों के अंदर आपने जिला बख्शा, लोगों के जहनों को आपने सोचने वाला बनाया, सोचने पर मजबूर किया। फिर अल्लाह के नबी से जिन सहाबा ने सीखा था वो इस इल्म को लेकर पूरी दुनिया के अंदर फैल गए और फिर दुनिया के ऊपर तातारियों का इनकलाब आने से पहले तक एक दौर ऐसा था जो दौर मुसलमानों के उरूज, मुसलमानों की शान व शौकत और मुसलमानों की इल्मी बुलंदी और मुसलमानों की शिरफत और सनात के अंदर गैर मामूली तरक्यात का सातवें आसमान वाला उरूज वाला दौर था। फिर उसके बाद मुसलमानों पर इन्हितात आया, गरनाता के अंदर जब सकूत गरनाता हुआ, स्पेन के अंदर जब मुसलमानों की 900 साल की हुकूमत के ईंट से ईंट बजा दिए गए और 1492 ईस्वी 2 जनवरी को स्पेन की हुकूमत का खात्मा हो गया और वहाँ पर बाज़ाब्ता महाराजा फर्डीनैंड और शहजादी अजाबेला की जानिब से एक क्रूसेड स्टेट का क़याम या इस्टेब्लिशमेंट अमल में आया, एक मसीही सल्तनत का वजूद रुए ज़मीन के ऊपर कायम हुआ, तो फिर अब मुसलमानों के ऊपर तालीमी एतबार से इन्हितात का और तनज़ुली का और पस्ती में जाने का एक ऐसा सिलसिला शुरू हुआ जो होते होते आते आते 1922 को उसके ऊपर मोहर लग गई, जिस दिन खिलाफत उस्मानिया का खात्मा हो गया था। इससे कबल मुसलमान पूरी दुनिया के अंदर इल्म में, सनात में, शिरफत में, नई नई ईजादात में दुनिया को कुछ देने में मुसलमान आगे थे और खिलाफत उस्मानिया के सुकूत से पहले 150 साल बेशतर हिंदुस्तान की सरजमीन सारी दुनिया के मसीहियों का और सारी दुनिया के सलीबियों की आमाजगा बनी हुई थी
उन्होंने हिंदुस्तान पर ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से एक हुकूमत कायम की थी और उन्होंने रफ्ता रफ्ता यहाँ के लोगों को परमानेंटली ग़ुलाम बनाने के लिए उनसे उनके तालीमी हक़ को छीनना शुरू किया और उनका जो तहजीबी वरासा था, उनके जो बुनियादी हुकूक थे जो दुनिया के अंदर माँ के पेट से हर इंसान लेकर पैदा होता है, इन सारी चीज़ों को अंग्रेज़ों ने ख़त्म करना शुरू किया। और फिर एक वो दौर भी आया 1838 के अंदर, 1838 के अंदर, जब दुनिया में और ख़ास तौर पर हिंदुस्तान में एक नया निसाब तालीम को लॉन्च किया गया। आपने लॉर्ड मेकाले का निसाब तालीम सुना होगा। लॉर्ड मेकाले ने एक निसाब तालीम हिंदुस्तान के जो उस ज़माने के अंदर गवर्नर ऑफ इंडिया होते थे या वायसराय होते थे ब्रिटिश गवर्नमेंट की जानिब से, उनकी निगरानी में, उनकी सरपरस्ती में यहाँ एक नया सिलेबस को लॉन्च किया गया, नया निसाब तालीम यहाँ पर लाया गया। और उस निसाब तालीम को लाने के मौके पर लॉर्ड मेकाले ने खुले लफ्ज़ों में कहा था, मैं एक ऐसा निसाब तालीम लेकर आया हूँ जिसको पढ़ने के बाद इस मुल्क के लोग रंग और नस्ल के एतबार से हिंदुस्तानी होंगे लेकिन अपने ज़हनी एतबार से अंग्रेज़ों के ग़ुलाम होंगे। यही वो लॉर्ड मेकाले का निसाब तालीम था, सिलेबस था, जिसको आगे चलकर हिंदुस्तान में सर सैयद अहमद ने अपने सर पर उठाया और पूरी हिंदुस्तान की सरजमीन पर इसको बरपा करने की कोशिश की, जिसे बदकिस्मती से आज मुसलमान अपना हीरो समझते हैं। और सर सैयद ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के क़याम से पहले या अलीगढ़ के अंदर एक असरी तालीमी इदारे के कायम करने से पहले सर सैयद ने कहा था कि 1857 की जंग आज़ादी में, जिसे बदकिस्मती से तारीख के अंदर गदर की या गद्दारी की जंग कहा जाता है, हालांकि वो सरफरोशी की जंग थी, वो हिंदुस्तानी मुसलमानों के अपने आज़ादी के हक़ के हुसूल की जंग थी, तो सर सैयद ने कहा था कि सन 1857 की गदर की जंग में अंग्रेज़ों को मुसलमानों से जो गलत फहमियाँ पैदा हो गई है, मैं अपने इस तालीमी इदारे के ज़रिए से ऐसे लोगों को पैदा करूँगा जो अंग्रेज़ों की गलत फहमियों को दूर करने का काम करेंगे। गोया सर सैयद का बुनियादी मकसद अंग्रेज़ों की ग़ुलामी थी, वो ज़हनी ग़ुलामी को अपना चुके थे, कबूल कर चुके थे, उसी ज़हनी ग़ुलामी को वो हिंदुस्तानी मुसलमानों पर मुसल्लत करना चाहते थे। जब अंग्रेज़ों ने इस मुल्क के अंदर अपना सिलेबस को लॉन्च किया तो इस मुल्क के जो बाशिंदे थे उनका कुछ बिगड़ने वाला नहीं था सिवाय मुसलमानों के, क्योंकि ये ज़माना वो ज़माना था इससे अंग्रेज़ों के इस मुल्क में आमद से पहले इस मुल्क पर राजा महाराजा नवाबों बादशाहों की हुकूमतें हुआ करती थी और उनके ज़माने के अंदर बड़े बड़े तालीमी इदारे चला करते थे। सुल्तान मोहम्मद शाह तुगलक के ज़माने में सिर्फ दिल्ली शहर के अंदर 1000 मदरसे थे, जिन मदरसों के अंदर न सिर्फ ये कि दीन की तालीम दी जाती थी बल्कि दुनिया में उस ज़माने की जो साइंस और टेक्नोलॉजी है ये सारी चीज़ें उसी मदरसे में दी जाती। 1799 के अंदर श्रीरंगापटन में सुल्तान टीपू शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने अंग्रेज़ों से लड़ते लड़ते अपनी चौथी जंग में जाम शहादत का नजराना पेश किया था और उन्होंने जाम शहादत को नोश किया था। टीपू सुल्तान ने पूरी दुनिया की तारीख में सबसे पहले अंग्रेज़ों के ऊपर एक मिज़ाइल मारा था। आज भी वो मिज़ाइल का टुकड़ा लंदन की ब्रिटिश लाइब्रेरी के अंदर मौजूद है। अंग्रेज़ ने उस मिज़ाइल के टुकड़े को ले जाकर उस पर रिसर्च किया और रिवर्स टेक्नोलॉजी के ज़रिए से अंग्रेज़ों ने उस मिज़ाइल को सामने रखकर आज पूरी दुनिया में वार जो टेक्नोलॉजी है, जो मिज़ाइलों का जो निज़ाम है, ये सारी की सारी चीज़ें सुल्तान टीपू शहीद रहमतुल्लाही अलैह के मिज़ाइल से लेकर उन्होंने उसको अपडेट किया। आप सुल्तान टीपू शहीद को बाबाए मिज़ाइल कह सकते हो, जिस तरीके से हिंदुस्तान में डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम साहब को बाबाए न्यूक्लियर बम कहा जाता है। उन्होंने न्यूक्लियर बम बना कर दिया हिंदुस्तान को। न्यूक्लियर बम ऐसा बम है, आज तक पूरी दुनिया में हर बम का टेस्ट हो चुका है लेकिन न्यूक्लियर बम ऐसा है जिसका आज तक टेस्ट नहीं हुआ। उसके बारे में अंदाज़ा ये है कि अगर जज़ीरतुल अरब के सरजमीन सऊदी
सरजमीन सऊदी अरबिया के पहाड़, वहाँ कई कई हजार फीट के आपको पत्थर के पहाड़ नजर आएंगे। उसके बारे में ये अंदाजा है कि अगर इस न्यूक्लियर बम को उन पहाड़ों के ऊपर मार दिया जाए तो वह राख हो जाएंगे। ये सिर्फ अंदाजा है। ये उसके बारे में ये अंदाजा है कि अगर उसको समंदर पर मार दिया जाए तो पूरा समंदर जहर आलूद हो जाएगा। ये अंदाजा है, आज तक टेस्ट नहीं हुआ उसका। लेकिन हिंदुस्तान को न्यूक्लियर बम किसने दिया? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने। उन्होंने कहाँ पढ़ा था न्यूक्लियर बम की टेक्नोलॉजी को? वो चेन्नई के एक मदरसे की चटाई पर बैठकर पढ़कर निकले थे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। बहरहाल टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने 1799 में वो दुनिया से जा चुके थे, वो अल्लाह को प्यारे हो चुके थे। 1792 के अंदर उन्होंने अंग्रेजों पर जो मिसाइल मारा था, आज पूरी दुनिया के अंदर उसी मिसाइल पर रिसर्च कर और रिवर्स टेक्नोलॉजी के जरिए से, रिवर्स इंजीनियरिंग के जरिए से पूरी दुनिया में मिसाइल का निज़ाम है। तो टीपू सुल्तान कहाँ पढ़े थे, कौन सी यूनिवर्सिटी में गए थे? क्या ऑक्सफोर्ड गए थे, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी गए थे, स्टैनफोर्ड गए थे? कहीं नहीं गए थे टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान हिंदुस्तान में उस जमाने में जो तालीमी निज़ाम था, हर बच्चे को उस जमाने में बाज़ाब्ता मजहबी तालीम दी जाती थी। अरबी पढ़ाया जाता था, फारसी पढ़ाई जाती थी, उर्दू तो बाद में आई ना, उस जमाने में उर्दू तो नहीं थी। और इस मुल्क में जो रहने वाला सनातन धर्म है, जो इस मुल्क का सबसे कदीम और पुराना मजहब है, हिंदू मजहब कोई मजहब नहीं है, सनातन धर्म ये कदीम पुराना मजहब है, 4000 साल पुराना मजहब है। आज सनातन धर्म ही को हिंदू धर्म कहा जाता है। असल ये धर्म सनातन धर्म है जिसकी तारीख 4000 साल पुरानी तारीख है। तो उस जमाने में संस्कृत भी पढ़ाई जाती थी। पंडित पूर्णिया जी बाज़ाब्ता सुल्तान टीपू शहीद रहमतुल्लाह अलैह के संस्कृत टीचर थे। उस जमाने के अंदर कोई भेदभाव, कोई फिरका परस्ती, कोई डिवाइड एंड रूल वाला मसला ही नहीं था। सैयद हजरत मौलाना अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, हिंदुस्तान पर जितने साल बादशाहों ने हुकूमत की, किसी एक मर्तबा भी हिंदू मुसलमानों में कोई झगड़ा नहीं हुआ हिंदू मुसलमान को लेकर। मगर मदरसे हजारों की तादाद में चलते थे। उस जमाने के अंदर टेक्नोलॉजी चलती थी। आप दूर नहीं, आपके जगत्याल के किले को चले जाइए आप। मेरे बचपन के अंदर कोई आज से बेशतर 25 साल पुरानी बात, जब हमको जगत्याल मदरसे में पढ़ते थे, किला बताने के लिए ले जाया गया, तो वहाँ के बादशाह का लैट्रिन बताया गया था हमको कि उनका बैतुल खला कैसा था। बाज़ाब्ता जगत्याल के किले में शायद वो आज भी मौजूद होगा, अगर पत्थरों की वो इमारत सामने वाली ढली नहीं होगी। उसके ऊपर बाज़ाब्ता उनका उस जमाने का बाथरूम था, और उस बाथरूम के अंदर पानी का निज़ाम, आजकल तो नल लगे हुए हैं, लेकिन उस वक्त ऐसा निज़ाम था कि वो पानी बाज़ाब्ता नीचे से ऊपर चढ़कर आता था, और बादशाह सलामत या जो भी किले के हवालदार या तहसीलदार या जो भी कुछ होते होंगे, वो वहाँ पर बाज़ाब्ता उससे फ़ायदा उठाते थे। तो इन लोगों ने ये टेक्नोलॉजी कहाँ से पढ़ी थी, इन लोगों ने ये चीज़ें कहाँ से पढ़ी थी? दिल्ली के लाल किले के अंदर एक मोती मस्जिद है, आज भी है, बन पड़ी हुई है। उस मोती मस्जिद के अंदर एक हाउस था, जब अंग्रेजों ने दिल्ली के लाल किले पर हमला किया तो उन्होंने, वो कहते हैं ना कि बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, या अगर बंदर के हाथ में आप आईना पकड़ा देंगे तो क्या करेगा, खुद ही वो अपने चेहरे को नोच लेगा। दिल्ली के लाल किले में जो मोती मस्जिद है और वहाँ जो हाउस है, उस जमाने में ऐसी टेक्नोलॉजी से वो हाउस बनाया गया था, गर्मा के मौसम में ऑटोमेटिकली पानी ठंडा होता था जिससे वजू बनाते थे लोग, और शर्मा के सर्दियों के दिनों में खुद ब खुद वो पानी गर्म होता था। अब मुझे आप बताइए कि वो लोग कौन सी टेक्नोलॉजी के पड़े हुए थे, एसी की टेक्नोलॉजी, या फिर फ्रिज की टेक्नोलॉजी, या फिर गीजर टेक्नोलॉजी? उस जमाने में तो पैदा भी नहीं हुई थी, बल्कि इन टेक्नोलॉजियों को दुनिया के अंदर लॉन्च करने वाले भी पैदा नहीं हुए थे। तो सबसे पहले आप दिमागों के अंदर ये बिठा लें कि दुनिया की तारीख में एक ऐसा दौर गुजरा है जहां लोगों को हर किस्म की तालीम मदरसों से मिलती थी, मस्जिद के मकतबों से मिलती थी, लेकिन अंग्रेजों ने क्या किया, आकर उन्होंने यहाँ के लोगों के साथ में चीटिंग करना शुरू किया, और उन्होंने यहाँ पर अंग्रेजी तालीम को लॉन्च किया। हिंदुस्तान तो बड़ा गजब का दिमाग रखते हैं हिंदुस्तानी लोग। जब हिंदुस्तान के अंदर अंग्रेजी जबान आई,
तो हिंदुस्तानी लोग अंग्रेजी बड़ी तेजी से बोलना शुरू किए, फर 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 फ्लुएंटली अंग्रेजी बोलना शुरू किए हिंदुस्तानी लोग। अब अंग्रेजों को फिर ये डर सताने लगा अंग्रेजों को कि अगर हम ये हिंदुस्तानियों को ऐसा ही छोड़ देंगे तो ये लोग अंग्रेजी सीख लेंगे, और अगर अंग्रेजी सीख लेंगे तो हिंदुस्तान जो ऑलरेडी बड़ा मनी हम जिसे कहते हैं, सोने की चिड़िया जिसे हम कहते हैं, पूरी दुनिया के अंदर बर्रे आजम एशिया हिंदुस्तान जो एक मरकजी एक हैसियत रखता है जोग्राफियाई एतबार से, तो फिर ये हिंदुस्तान हमारे हाथ से निकल जाएगा। अंग्रेजों ने ये सोचा, सोचकर उन्होंने क्या किया, हिंदुस्तानियों पर अंग्रेजी को मुश्किल बनाने के लिए, अंग्रेजी लैंग्वेज को मुश्किल बनाने के लिए उन्होंने अंग्रेजी जुबान का बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर ऐसा गड़बड़ कर दिया और उसके जो बुनियादी कवायद होते हैं उसके अंदर ऐसा उलट पलट कर दिया कि आज हमारे बच्चे यूनिवर्सिटियों से पढ़कर निकलते हैं डिग्री लेकर लेकिन इंग्लिश नहीं बोल सकते। बेचारा हमारा बच्चा नर्सरी से लेकर 12th स्टैंडर्ड तक, फिर उसके बाद यूनिवर्सिटियों को जाता है, पूरी तालीम इंग्लिश में पढ़ता है लेकिन ये इंग्लिश बोल ही नहीं सकता। उलझा दिया गया आप लोगों को। लेकिन जब इस मुल्क में अंग्रेजी आई तो हमारा रिश्ता, हमारी जो इलाकाई जबान थी, हमारी जो मादरी जबान थी, फारसी थी, हिंदी थी, संस्कृत थी, इन जबानों से हमारा रिश्ता ख़त्म कर दिया गया। और बाज़ाब्ता ये बताया गया कि देश के लोगों को ग़ुलाम बनाकर रखना है, अगर अंग्रेज़ हमें ग़ुलाम बनाकर नहीं रखते तो वो 250 साल यहाँ हुकूमत कैसे कर सकते थे। चुनाचे उन्होंने इलिटरेसी को आम करने के ऊपर बड़ा प्रोजेक्ट लेकर काम किया, लोगों से उनकी तालीम का जो बुनियादी हक है अंग्रेज़ों ने उसको छीना, लोगों को जाहिल बनाया, और उसमें भी सरे फहरिस्त मुसलमान कौम टारगेट थी उनकी, क्योंकि मुसलमान कौम को अल्लाह तबारक व ताला ने गज़ब का दिमाग और गज़ब का क़यामत ढाने वाला भेजा दे रखा था। चुनाचे अंग्रेज़ों के इस जुल्म के शिकार मुसलमान हुए। तो इस तरीके से बाज़ाब्ता जहनों को मसमूम किया गया, जहर आलूद किया गया, और हमारा रिश्ता हमारी तहजीब से ख़त्म कर दिया गया। हिंदुस्तान के अंदर जितना दीनी एतबार से मुसलमानों का लिटरेचर मौजूद है वो फारसी ज़बान के अंदर ज़्यादा मौजूद है। आप ज़्यादा कहीं और नहीं, हैदराबाद चले जाइए, हैदराबाद में उस्मानिया हॉस्पिटल के सामने जो अफजलगंज बस स्टॉप है उसके सामने एक आसिफिया सेंट्रल लाइब्रेरी है, जो आसिफ जाही सल्तनत के अंदर नवाब निज़ामों के ज़माने में सेंट्रल लाइब्रेरी हुआ करती थी। हिंदुस्तान के अंदर दीनी उलूम का और अपने अपने वक्त के साइंस और टेक्नोलॉजी के उलूम का वो सबसे बुनियादी मरकज़ होती थी वो लाइब्रेरी। आज आप उसके तहखाने के अंदर चले जाइए, हज़ारों लाखों किताबें आपको ऐसी मिलेगी जिसको दीमक ने खा खा कर उनका वजूद ख़त्म कर दिया, और वो सारी किताबें या तो अंग्रेज़ी अरबी ज़बान में थी या फारसी ज़बान में थी। तो मुसलमानों का अंग्रेज़ी को हिंदुस्तान में लाकर मुसलमानों का उनके माजी से रिश्ता ख़त्म कर दिया गया। अब हमारे बच्चे, हमारी कौम आने वाली ना फारसी पढ़ने और समझने वाली बनी ना अरबी के अंदर इन्हें महारत पैदा हुई। यही वजह है आपके इलाके के कांग्रेस के पुराने लीडर गुजरे हैं रत्नागर राव साहब, अभी हाल हाल में उनका देहांत हुआ, उनका इंतकाल हुआ। रत्नागर राव साहब से मेरी कई मुलाकातें हैं, कई बैठकें हैं, काफ़ी पढ़े लिखे आदमी थे। निज़ामों के ज़माने के अंदर उन्होंने स्कूलिंग ली थी और मैं ज़्यादातर उनके स्कूलिंग के ज़माने की बातें पूछता था। आप हैरत करेंगे, उर्दू इतना साफ लिखते थे रत्नागर राव साहब, और ऐसी आली शान उनकी राइटिंग थी, वैसी राइटिंग हक बात बोलने में शर्माना क्या, मुझे तो आज भी लिखने नहीं आती। शायद मुझे उनके जैसी राइटिंग बनाने के लिए पता नहीं कितनी और मेहनत करनी पड़ेगी। अब ये ज़िंदगी उस मेहनत का तो तकाजा नहीं करती, ज़िंदगी में दूसरी मेहनतों के तकाजे पहले ही से पड़े हुए। और बाज़ाब्ता फारसी के अंदर बहुत साफ ज़बान थी उनकी, बोलते भी अच्छा थे फारसी, लिखते भी अच्छा थे, पढ़ते भी अच्छा थे। मैंने एक दफ़ा एक पुरानी किताब फारसी की उनके करीमनगर के क़यामगाह लेकर गया था, जब भी जाता था तो घंटे उनकी हमारी बैठक हो जाती थी। पता नहीं इसमें क्या राज था कि एक बहुत ही ज़्यादा पुराना बूढ़ा और एक बहुत ही अब आपका बच्चा, वो कैसे जमती थी अल्लाह बेहतर जाने, लेकिन जमती बहुत थी।
तो मैंने देखा कि उस ज़माने में जो उन्होंने जो तालीम ली वो तालीमी निज़ाम कितना अच्छा था। वो फ़ारसी भी जानते थे, वो उर्दू भी जानते थे, और वो कहते थे कि हमारे ज़माने के अंदर सरकारी नौकरियों के लिए एग्ज़ाम भी फ़ारसी और उर्दू में होता था। लेकिन फिर क्या हुआ, इलाकाई ज़बानों ने उसकी जगह ले ली, कई इलाकाई ज़बानें आ गई। अब तो हाल ऐसा है, आपकी गवर्नमेंट ने, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक न्यू एजुकेशन पॉलिसी बनाई है। 1838 के अंदर जो लॉर्ड मैकाले की न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी, जिसके नुकसानात अभी आपने सुने, अभी मौजूदा गवर्नमेंट ने एक न्यू एजुकेशन पॉलिसी का मुसवदा पार्लियामेंट में लाया। और आप हैरत करेंगे कि पार्लियामेंट बहस करने की जगह है, वहाँ जो भी बिल लाया जाता है वहाँ उस बिल के ऊपर बाज़ाब्ता आर्गुमेंट होते हैं, बहस होती है उसके ऊपर। बाज़ाब्ता जो सांसद होते हैं, जो एमपी होते हैं, उसके ऊपर उनका मुज़ाकरा डिस्कशन चलता है। लेकिन हमारी गवर्नमेंट ने चोर दरवाजे से न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बिल को या उसके मुसवदे को ग्रीन सिग्नल दे दिया। और बाज़ाब्ता अभी गुज़िश्ता हफ्ते हमारे वज़ीर आज़म साहब ने ऐलान कर दिया कि अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी का बाज़ाब्ता इम्प्लीमेंटेशन होगा। अच्छा होगा तो क्या होगा, अभी हाल हाल में मेरा केरला जाना हुआ था। हिंदुस्तान के एक माहिर लिसानियात थे डॉक्टर गणेश देवी साहब, यूट्यूब के ऊपर आप देखेंगे तो उनके बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। उनको हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब के ऊपर और हिंदुस्तान के अंदर जो जबानें बोली जाती है, जो लैंग्वेजेस बोली जाती है, उस लैंग्वेज के ऊपर उनको बहुत ज़्यादा उबूर है। अभी मैं जब केरला में उनसे मिला था तो वो मुझसे कहने लगे कि मौलवी साहब, मुझे आप कुछ ऐसे उलमा दीजिए जो फारसी और अरबी के अंदर गज़ब का टैलेंट रखने वाले हो और गज़ब का उनके अंदर नॉलेज हो। मैंने कहा कि क्यों डॉक्टर साहब, तो कहने लगे कि मेरे पास एक ऐसा प्रोजेक्ट है, इन लोगों को मैं काम पर लगाऊंगा और हमारे हिंदुस्तान की जो पुरानी रिवायात है, ये कोई मामूली देश नहीं है। हिंदुस्तान अपने अंदर, मैंने अभी आपसे कहा ना, सनातन धर्म अपने अंदर 4000 साल पुरानी तारीख रखता है। तो ये मुल्क 4000 साल, कई हजार साल पुराना ये मुल्क है, इसकी बेस है, इसकी बुनियादें हैं, और वो सारी चीज़ें या तो अरबी लैंग्वेज में है या फिर फारसी लैंग्वेज में है। और आज कुछ लोग हिंदी जानते हैं, कुछ उर्दू, और बहुत सारे लोग अपनी अपनी इलाकाई बोलियाँ बोलते हैं। तो वो कहने लगे कि अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी लाई है, इसके ज़रिए से पूरे देश की 600 जबानें टोटली ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि अंग्रेज़ों ने क्या किया था, अंग्रेज़ों के आने से पहले ये जो स्कूल्स चलते थे वो अपने अपने इलाके के लोग मिल के चला लेते थे। अंग्रेज़ जब आए, ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम पर कब्ज़ा जमाए, दिल्ली पर उन्होंने लाल किले के ऊपर अपना झंडा गाड़ दिया, तो पूरा एजुकेशन सिस्टम अंग्रेज़ों ने अपने अंडर कंट्रोल कर लिया, अपने बस में, अपने काबू में कर लिया। इसीलिए उन्होंने बहुत जल्द हमारा, हमारे माजी से रिश्ता ख़त्म कर दिया। ठीक इसी तरीके से अब हमारी गवर्नमेंट जो मुसवदा लेकर आई है, ये एजुकेशन इंडिया के पूरे स्टेट से उनके एजुकेशन की जो अथॉरिटी है, जो हकूक़ है, उसको छीन लेगी। और सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर प्राइम मिनिस्टर साहब एजुकेशन अकेडमी के बाज़ाब्ता चेयरमैन होंगे वो, और पूरा सिस्टम ऊपर से चलेगा। अब चलेगा तो क्या होगा भाई, पूरे देश के अंदर सिर्फ एक जबान चलेगी, संस्कृत। ना तेलुगू चलेगी, ना मराठी चलेगी, ना बंगाली चलेगी, ना मलयालम चलेगी, कोई जबान नहीं चलेगी। रफ्ता रफ्ता पूरे देश के अंदर सिर्फ एक जबान चलेगी। और आप जानते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर ज़्यादा मशहूर दो जबानें हैं इंटरनेशनल लैंग्वेज की हैसियत से, जिनमें से एक अंग्रेज़ी है तो दूसरी अरबी जबान है। वो फारसी भी है, फ्रांसीसी जबान भी है, जर्मन भी है, अपालवी जबान भी है, वो सब अपनी जगह पर है। लेकिन इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर जो सबसे ज़्यादा शोहरत जो दो जबानों को है, उसमें अंग्रेज़ी और अरबी जबान है। लेकिन हमारे पास जो ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी का जो एजेंडा लाया गया, इसमें शुरू में तो अंग्रेज़ी में तालीम होगी, लेकिन बाद में पूरी तालीम, पूरा एजुकेशन संस्कृत में होगा। और इसमें बाज़ाब्ता पूरे तालीम का एक तो नेशनलाइजेशन होगा और दूसरा पूरे एजुकेशन सिस्टम का प्राइवेटाइजेशन होगा।
यानी पूरी तालीम प्राइवेट कर दी जाएगी। जिस तरीके से पोर्ट अडानी को दे दिए गए, रेलवे अडानी को दे दिया गया, एयरपोर्ट्स अडानी को दे दिए जा रहे हैं और बहुत सारी चीजें अडानी अंबानी को दिया जा रहा है, इसी तरीके से इस मुल्क के एजुकेशन सिस्टम के ऊपर भी कोई अडानी या कोई अंबानी आकर कब्जा करेगा। और फिर इस मुल्क के अंदर हम में से जो लोग मिडिल क्लास लोग हैं या जो लोग उससे नीचे दर्जे के हैं, उन लोगों के लिए तालीम हासिल करना न सिर्फ ये कि बड़ा महंगा हो जाएगा बल्कि उनके लिए तालीम हासिल करना नामुमकिन हो जाएगा। उनके लिए मुश्किल हो जाएगा। क्यों? अभी आपने देखा यूक्रेन रशिया वार शुरू हुई, यूक्रेन के अंदर हमारे 18 से 20 हजार स्टूडेंट्स थे जो जाकर वहां पर MBBS और MD की डिग्री हासिल कर रहे थे, तालीम हासिल कर रहे थे। क्यों? क्योंकि आपके इंडिया के अंदर जितना एजुकेशन महंगा है, हायर एजुकेशन यूक्रेन के अंदर उसके 20% के अंदर आप वो एजुकेशन ले सकते हैं। अगर इंडिया के अंदर MBBS की तालीम 1 करोड़ रुपए की है तो आपको ये तालीम यूक्रेन के अंदर 16 लाख 18 लाख 20 लाख में आ जाएगी, पूरी 5 साल की तालीम। इसीलिए यहाँ के बच्चे 18 से 20 हजार बच्चे चले गए थे वहाँ पढ़ने के लिए। अभी आप जायजा ले लें एमिस्ट्री इंटरनेशनल का तो आपको रिपोर्ट मिलेगी कि हिंदुस्तान के लाखों स्टूडेंट से 9 लाख 9.5 लाख से ज्यादा स्टूडेंट है जो अपने देश में अपने माँ बाप के साथ अपने घर में रहकर पढ़ना नहीं चाहते, वो बाहर देशों में तालीम हासिल करना चाहते हैं। इस वजह से नहीं है कि उनको कोई शौक है माँ बाप को छोड़कर दूर रहने का, बल्कि उनकी मजबूरी है, वो यहाँ की महंगी तालीम को खरीद नहीं सकते। तो ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है ये टोटली एजुकेशन का प्राइवेटाइजेशन कर देगी, आपके बच्चों को तालीम नहीं मिलेगी। फिर क्या होगा? जो नारा लॉर्ड मैकाले ने अंग्रेजों ने लगाया था अपने ब्रिटिश की पार्लियामेंट में कि हिंदुस्तान के लोगों को जाहिल बनाया जाए, तो फिर डिवाइड एंड रूल, लड़ाओ और हुकूमत करो पर हम कामयाबी से कामयाबी हासिल कर सकते हैं। ठीक इसी तरीके से इस मुल्क के अंदर जिहालत को आम करने के लिए पॉलिसी लाई गई, और ये ऐसी पॉलिसी है कि जब ये पॉलिसी का इम्प्लीमेंटेशन होगा तो आप स्कूलों के अंदर कोई मजहबी किताब नहीं पढ़ा सकते, ना सिख लोग गुरु ग्रंथ साहब पढ़ा सकेंगे, ना मुसलमान कुरान की तालीम दे सकेंगे, बल्कि स्कूलों में कॉलेजों में भगवत गीता पढ़ाया जाएगा। यानी अक्सरियत के मजहब को इस मुल्क की सारी आबादी पर जबरन थोपने के लिए ये सिस्टम लाया गया है। ये आपको तय करना है कि आप किससे अपना ताल्लुक रखते हैं। अंग्रेज जब आए थे तो उन्होंने यही किया था कि लोगों में अखलाकी बिगाड़ को पैदा करो, यही वजह है। आप मुझे बताइए, अंग्रेजों के सिलेबस को पढ़ने वाला अगर आज यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर भी हो जाए तो वो बुनियादी तौर पर इंसानियत के बुनियादी तकाजों को पूरा करने में फेल हो जाता है। आज आप देखें रोड पर किसी का एक्सीडेंट होता है, वो तड़पता है पानी के लिए, कोई उसे पानी तो नहीं पिलाता, लेकिन उसकी वीडियो बनाने वाले यही अंग्रेजी मीडियम के पढ़े हुए मिलेंगे आपको। अंग्रेजी तालीम आई, इंसानियत रुखसत हो गई। आप देखें पूरे यूरोप के अंदर, पूरे वेस्टर्न कल्चर के अंदर, वहां बेटा माँ के साथ जिना करता है, भाई बहन के साथ मुंह काला करता है। ये वही पूरे अंग्रेजों का मनहूस दिया हुआ तालीमी निजाम है जिसको पढ़कर लोग आज इस नहूसत के अंदर गिरफ्तार है। आज आप चलिए आपके पूरे देश के अंदर जायजा लीजिए मेट्रो सिटीज का, हिंदुस्तान के जो बड़े बड़े सिटीज हैं उनका जायजा लीजिए तो देखेंगे जगह जगह आपको ओल्ड एज होम नजर आएंगे, सीनियर सिटीजन्स होम नजर आएंगे। ये क्या है? अंग्रेजी तालीम का आपका पढ़ा हुआ कॉलेजों का यूनिवर्सिटियों का बच्चा जवान होकर शादी कर किसी कंपनी में मुलाजिम बनकर अपने लिए अपनी माँ को अपने बाप को बोझ समझेगा और ले जाकर ओल्ड एज होम में सीनियर सिटीजन होम में डालेगा। ये किसी दीनी मदरसे का पढ़ा हुआ बच्चा करता हुआ आप नहीं देखेंगे, ये यही लाड मेकाले के निसाबे तालीम के पढ़े हुए लोग करते हुए आपको नजर आएंगे। और वही कुछ पुरानी 150 साल रिवायात को, 150 साल तारीख को दोबारा दोहराने के लिए यहाँ न्यू एजुकेशन पॉलिसी को लाया गया है। इसका बुनियादी मकसद लोगों को तालीम देना नहीं है, बुनियादी मकसद लोगों को गुलाम बनाना है। आप बोलेंगे लोगों को तालीम नहीं देकर क्या करेंगे, कम्युनिस्ट बनाएंगे? नहीं, कम्युनिस्ट नहीं, आपको शोदर बनाकर रखा जाएगा।
इस मुल्क के अंदर वो 2-4 करोड़ आला दिमाग जो ब्राह्मण कहलाते हैं, वो आपको गुलाम बनाने के लिए, इस देश के 140 करोड़ को गुलामी के दलदल में डालने के लिए ये सिस्टम को ला रहे हैं। वो जैसा मैंने पहले ही कह दिया था कि लाड मेकाले का सिलेबस आया, मुसलमानों का ज्यादा नुकसान हुआ, बिरादराने वतन का कोई नुकसान नहीं हुआ। ये जो एजुकेशन पॉलिसी आ रही है, इससे मुसलमानों तुम्हारे अकीदे पर मार पड़ेगी, तुम्हारे मजहब का नुकसान होगा, तुम्हारे दीन का नुकसान होगा, और याद रखना तुम्हारे आइंदा आने वाली नस्लें बेमान और बेदीन बनेगी। अभी कर्नाटक की हाईकोर्ट का हिजाब के सिलसिले में जो फैसला आया, जो बेंच, तीन जगहों जजों की जो बेंच थी, उस बेंच के अंदर एक मुसलमान खातून जज थी, और जजों ने ये कहा कि हिजाब इस्लाम का लाजमी हिस्सा नहीं है, मजहबी हिस्सा मुसलमानों के लिए नहीं है। अगर ये कर्नाटक के वो जो तीन जजों की बेंच में जो मुसलमान खातून बैठी हुई थी, अगर ये बचपन में मजहबी तालीम पढ़ लेती तो इसको पता चलता कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के 22वां पारे में बड़ी अहमियत के साथ, बड़ी शिद्दत के साथ हिजाब के मसले को अल्लाह ताला ने पॉइंट टू पॉइंट इरशाद फरमाया है। इससे नुकसान आपका होने वाला है। करना क्या है? चंद मिनटों में वही करना है जो हमारे अकाबिरीन ने उस वक्त किया था, जब लॉर्ड मेकाले ने कहा कि मैं जो निसाब तालीम लेकर आया हूं, जो सिलेबस, इसके जरिए से इस मुल्क, इसको पढ़ने वाले रंग और नस्ल के एतबार से हिंदुस्तानी होंगे और अपने जहन और दिल के एतबार से अंग्रेजों के गुलाम होंगे। उस जमाने में शेखुल इस्लाम, शेखुल अरबी वल अजम, मशहूर मुजाहिद आज़ादी हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, हमारे अकाबिर ने लाड मेकाले के निसाब तालीम को चैलेंज देने के लिए दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद कायम की। अगर लाड मेकाले अपने निसाब तालीम के जरिए से रंगो नस्ल के एतबार से हिंदुस्तानी और जहनी और कल्बी एतबार से अंग्रेजों को पैदा करना चाहता है, तो हम भी दारुल उलूम देवबंद में ऐसा निसाब लेकर आए हैं जिसको पढ़ने वाला रंगो नस्ल के एतबार से हिंदुस्तानी और दिली और दिमाग के एतबार से जहनी और कल्बी एतबार से इंशाअल्लाह मुसलमान होगा। और अल्हम्दुलिल्लाह अकाबिरी ने दारुल उलूम, बानिया ने दारुल उलूम देवबंद का वही इखलास था, वो उनकी इखलास की पाकिजगी थी कि मैं दारुल उलूम देवबंद में पढ़ा नहीं हूँ, मैं दारुल उलूम देवबंद के मसलक से नस्बत रखने वाले एक इदारे जामिया इस्लामिया दारुल उलूम हैदराबाद का पढ़ा हुआ हूँ, लेकिन दारुल उलूम देवबंद के अकाबिरीन के कदमों की जूतियों को अपने सर का ताज समझता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और मसलक दारुल उलूम देवबंद के मानने को अपने लिए दुनिया और आखिरत के अंदर अबदी कामयाबी मैं उसमें समझता हूँ। ये हमारे अकाबिरी ने दारुल उलूम देवबंद के लाए हुए निसाब की पाकिजगी थी। आज भी मुसलमानों को वही करना है, जगह जगह पर मकातिब के निज़ाम को कायम करना है, अपने बच्चों की ज़ाहिरी तरबियत भी करनी है और बातिनी तरबियत भी करनी है। बच्चों की ज़ाहिरी तरबियत का मतलब बच्चों के ज़ाहिर को इस्लाम के सांचे में ढालना, उनकी मुआशरत को मुआशरत नबवी के अंदाज में बनाना और उनके अखलाक को अखलाक नबवी के सांचे में ढालना, और बच्चों की बातिनी तरबियत उनकी जहनी तरबियत होना, उनके दिलों में अल्लाह की और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को पैदा करना, ये हर माँ बाप की जिम्मेदारी है। दो वक्त का खाना बच्चे को मत खिलाइए, इंशाल्लाह भूखा नहीं मरेगा। मौलाना अली मियां रिज़वी रहमतुल्लाहि अलैह बोलते थे, फरमाते थे, हजरत बार बार तकबीर मुसलसल के जरिए से उन्होंने हिंदुस्तानी मुसलमानों को झिंझोड़ा है। वो कहते थे कि ऐ मुसलमानों, अपने बच्चों के लिए ईद के लिए कपड़े मत खरीदो, कोई अच्छा खाना मत खिलाओ अपने बच्चों को, लेकिन मकतब की तालीम के सिलसिले में कोई किसी किस्म की कॉम्प्रोमाइजिंग की पॉलिसी को मत अपनाओ। आज जगह जगह पर, बल्कि घर घर मकतब को कायम करने की जरूरत आन पड़ी है। देखा आपने, मस्जिदें खुली हुई थी, कोई जाता नहीं था, अल्लाह ताला ने ऐसी मार मारी, मस्जिदों पे ताले लग गए। पूरी दुनिया के 170 करोड़ मुसलमानों में खाली हज के मौसम में 30-35 लाख मुसलमान जाते थे, अल्लाह ताला ने ऐसी लाठी चलाई, 2 साल हज बंद हो गया। मुसलमानों, जब तक तुम पर अल्लाह ताला ने करम फरमाया, एहसान फरमाया, फजल फरमाया, अल्लाह ने करने की तौफीक दी है, कर लो। अगर नहीं करोगे तो एक वक्त ऐसा आएगा कि फिर इस मुल्क के अंदर ईमान का नाम लेना मुश्किल हो जाएगा।
एक छोटा सा वाकया मेरे उस्ताद मोहतरम हजरत मौलाना शाह जमालुर रहमान साहब दामत बरकातहुम का बयान कर अपनी बात को ख़त्म करूँ। 30-35-40 साल पहले उनकी जमात रशिया गई थी। रशिया मस्जिद के किसी मस्जिद में क़याम था, बड़ी पुरानी मस्जिद थी, पड़ी धूल में पड़ी हुई थी। वहाँ जाकर जमात के साथियों ने मस्जिद को साफ किया, क़याम किया अपना। अब फिर उसके बाद मस्जिद में जमात के साथी थे, क्योंकि ये वो ज़माना था रशिया के अंदर जब कम्युनिस्टों का सुर्ख इनकलाब आया था, और ये दुनिया के अंदर ये लाल लोमड़ी सारी दुनिया को अपने मुट्ठी में लेने के लिए कम्युनिज्म के नाम पर पूरी दुनिया से मजहब इस्लाम का मलिया मेट करने के लिए इस्लाम की ईंट से ईंट इन्होंने बजा दी थी। और रशिया के अंदर ऐसे पीढ़ियाँ गुजर गई थी जिनको ईमान का नाम लेना या कलमा पढ़ना जिनको नसीब नहीं हुआ था। तब ये वो दौर था जब मिखाइल गोरबाचोव रशिया के वजीर आजम या सदर बने थे, और उन्होंने थोड़ा इस्लाम पसंदों को ढील दी थी। अब मस्जिदों के ताले खुलना शुरू हो गए थे। तो उन्हीं दिनों के अंदर हजरत जी रहमतुल्लाही अलैह ने मौलाना इनामुल हसन साहब रहमतुल्लाही अलैह ने पैदर पे जमातें भेजी, और वहाँ मुखलिसीन की जमातें गई। उनकी रातों के रोने धोने को अल्लाह तबारक व तआला ने इनकलाब की शक्ल दी। फिर वहाँ पर तब्दीलियाँ आई। उस्ताद मोहतरम जब वहाँ पर जमात में गए, मस्जिद के बाहर बैठकर कुरान पढ़ रहे थे, सामने से एक 90-92 साल बूढ़िया गुजरने लगी। वो आई करीब में, आकर कहने लगी कि बेटे ये क्या है? कहने लगे अम्मा ये कुरान मजीद है। कहने लगी बेटे ज़रा ये मिल सकता है मुझे? उन्होंने दे दिया, उनके हाथ में पकड़ा दिया, लेकर अपने आँखों को लगाकर रोने लगी। उन्होंने कहा कि अम्मा क्यों रो रही हो? कहने लगी कि बेटे ये कुरान तुम मुझे दे सकते हो? हजरत ने कहा कि अम्मा बिल्कुल, मैं आपके बच्चे जैसा हूँ, बिल्कुल ये ले लीजिए। कहने लगी कि बेटा सुर्ख इनकलाब के आने से पहले बचपन में अपने वालिदैन के पास ये कुरान देखी थी, आज 85 साल का अरसा हो गया, फिर 85 साल के बाद आज इस कुरान को देखना नसीब हो रहा है। इसलिए मुसलमानों, हालात आपके हाथ में हैं, मामले आपके अंडर कंट्रोल है, कदर कर लीजिए। अगर कदर नहीं करेंगे तो फिर अल्लाह तबारक व तआला وَإِنْ تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ। मकातिब के निज़ाम को कायम कीजिए, बच्चों की ज़ाहिरी और बातिनी तरबियत कीजिए, अपने आप को और अपने बच्चों को उलमा की सोहबतों में बिठाइए। आज के दौर के उलमा जैसे भी हो अल्हम्दुलिल्लाह लाखों करोड़ों दर्जे बेहतर है। आज कोई जुनैद बगदादी नहीं मिलेगा, आज आपकी मस्जिद का इमाम वही आज के दौर का जुनैद बगदादी है। आज कोई नया इमाम गजाली आने वाला नहीं है, आपके इलाके का जो आलिम है, जो मसाइले शरईया में आपकी रहबरी करने वाला है, वही आज के दौर का इमाम गजाली है। आज कोई फिर अलग से नया वजूद लेकर महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी मीरा मुहियद्दीन सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी आने वाले नहीं है। आपके इलाके के अंदर जो अहले दिल बुजुर्ग है, जो साहिब निस्बत उलमा इकराम है, वही आज के दौर के पीरान पीर अब्दुल कादिर जिलानी है। उनकी कदर कर लीजिए और अपने बच्चों को उनकी सोहबत में बिठाइए, और उनका अपने घरों में आना जाना रखिए। अपने ज़िंदगी के मामलात में उनके मशवरों के बगैर कोई काम मत कीजिए, और अपने बच्चों की अच्छी सी तरबियत कीजिए। वरना याद रखिए, बच्चे बड़ी तेज़ी से हाथों से निकलते जा रहे हैं। आपका बच्चा डेढ़ बालिश का नहीं है ड्रग्स ले रहा, डेढ़ बालिश का नहीं है गांजा मार रहा। इसीलिए अपने बच्चों की दीनी तालीम तरबियत, अपने बच्चों की ज़ाहिरी और बातिनी तरबियत, उनको सही माहौल देना, ये आपकी बुनियादी जिम्मेदारी है। मरने के बाद अल्लाह पाक पूछेंगे मादा अल्लमतहु व मादा अदबतहु, अपने बच्चों को क्या तालीम दी और क्या अदब सिखाया। आखिरत में अपने चेहरे काले करने से पहले आज आपके बच्चे कोई गलत हरकत करेंगे, आपका चेहरा सोसाइटी में काला होगा, आप मुआशरे को सूरत में दिखा सकेंगे। याद रखो मैदान महशर में जिसके बारे में अल्लाह ने फरमाया, जहां अव्वलीन और आखिरीन के सारे इंसान होंगे अरबों की तादाद में, वो ऐसा माहौल होगा यौम तबयद्दु वुजूह व तस्वद्दु वुजूह, वहां कुछ चेहरे रोशन चमकते दमकते चांद के जैसे चमकेंगे, तो कुछ चेहरे काले कलोटे होंगे। कहीं ऐसा ना हो कि हमारे बच्चों की घटिया तरबियत के नतीजे में आखिरत में हमारे चेहरे काले हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको और सारी उम्मत मुहम्मदिया को होश के नाखून लेने की तौफीक अता फरमाए, और हालात की संगीनी में हजरत उलमाए किराम की सरपरस्ती में अपने आप को कदम फूक फूक कर चलाने वाला बनाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर।